वालेकुम, आप देख रहे हैं BM कोट एंटरटेनमेंट। और आज है हमारे पास एक विलायती पठानकोट, एक विलायती बच्चा है। ये फॉर सेल पे है। जिसको भी चाहिए होगा हमारे से कांटेक्ट करिए, और जो भी इंटरेस्टेड है ये लेने को, ऊपर नंबर दिए हुए है, वो नंबर के ऊपर कॉल करिए और इसका प्राइस हम पर्सनल बताएंगे। जिसको भी चाहिए होगा बोलो।